हेलो एवरीवन, मैं हूं तरुणा और मैं लाती हूं आपके लिए इंग्लिश लैंग्वेज से जुड़े हुए कुछ इंटरेस्टिंग वीडियोस। ऑफिस में आज का दिन तो सभी के लिए बुरा था। किसी न किसी को कुछ ना कुछ हो ही रहा था। किसी को सर्दी जुकाम हो रखी थी तो किसी को उल्टियां होने लगी और किसी को तो दस्त होने लगा था। और किसी ने ये बोलकर छुट्टी ली कि उसके बच्चे को काली खांसी हो गई है। और मेरे जो एक कोलीग है जो जस्ट मेरे नेक्स्ट चेयर पे बैठते हैं, उनको पथरी हो गई। एक ही दिन में इतनी सारी बीमारियों के नाम सुनकर सच में परेशान हो गई। और परेशानी इसीलिए कि कुछ लोगों को तो मेरे ऑफिस में यही नहीं पता कि काली खांसी को और पथरी को इंग्लिश में बोलते क्या हैं। इसीलिए मैंने सोचा कि क्यों ना उनको बताते बताते मैं सबको ही बता दूं कि पथरी को या काली खांसी को, उल्टी, दस्त, खून की कमी, इन सबको इंग्लिश में क्या कहते हैं। तो चलिए आज का वीडियो हम शुरू करते हैं और जानते हैं कुछ कॉमन बीमारियों के नाम इंग्लिश में। उम्र के साथ याददाश्त भूल जाने की, याददाश्त चले जाने की बीमारी बहुत कॉमन हो जाती है। जो बूढ़े लोग होते हैं ना, वो अक्सर चीज़ों को भूल जाते हैं। वैसे तो आजकल की भाग दौड़ वाली ज़िंदगी में हम लोग भी भूल जाते हैं, पर ये जो बीमारी है ना याददाश्त चले जाने की, ये नॉर्मली बूढ़े लोगों को ज़्यादा होती है। तो याददाश्त चले जाना, इसे कहा जाता है एमनेशिया। एमनेशिया। अच्छा, आपको पता है गंजापन, ये भी एक तरह की बीमारी है और इसे क्या कहते हैं इंग्लिश में? बाल्डनेस। बाल्डनेस, BALD। इसे बोल्ड मत बोलिएगा, बाल्ड, बाल्डनेस। कुछ लोगों को सांस लेने में तकलीफ होती है, स्पेशली पोल्यूशन में, या सर्दी का जब टाइम होता है या मौसम बदलता है ना, तो उनको सांस लेने में तकलीफ होने लगती है, जिसे हम बोलते हैं दमा। दमे की बीमारी है। इंग्लिश में इसे कहा जाता है एस्थमा। स्पेलिंग होती है ASTHMA, पर एस्थमा हम नॉर्मली बोल देते हैं कि अरे उसे एस्थमा है। एस्थमा नहीं होता है, एज़मा होता है। उसका सही प्रोनाउंसिएशन है एज़मा। और फेफड़े में सूजन आना, इसे कहा जाता है ब्रोंकाइटिस। इसकी स्पेलिंग भी ध्यान से देखिएगा, ब्रोंचाइटिस नहीं होता है, CH नहीं, ब्रोंकाइटिस, ब्रोंकाइटिस। मोतियाबिंद के बारे में तो आपने काफी सुना ही होगा, बहुत कॉमन भी है और कितनी बार न्यूज में आता है कि कहीं पर कैंप लगा और मोतियाबिंद का इलाज हो रहा है, ऑपरेशन हो रहा है। तो मोतियाबिंद को इंग्लिश में कहा जाता है कैटरैक्ट, कैटरैक्ट। और हैजा की बीमारी बहुत कॉमन है, पानी से फैलती है, दूषित पानी से। हैजा को इंग्लिश में कहा जाता है कॉलरा। वैसे तो कहा जाता है कि इस मौसम में बारिश होती है, पर अभी भी अगर बाहर निकले इतनी धूप है ना कि आप पूछिए मत। सबको निकलने से पहले पानी ज़रूर पीना चाहिए, वरना पानी की कमी हो जाएगी। पानी की कमी होना, शरीर में पानी की कमी होना, इसे कहा जाता है डिहाइड्रेशन। और पता है, छोटे बच्चों को बोला जाता है कि अगर उनको पानी ना पिलाया जाए तो उन्हें कब्ज हो जाता है। कब्ज भी एक तरह की बीमारी है। ये छोटे बच्चों को भी हो सकती है और किसी भी उम्र के लोगों को हो सकती है कब्ज। इसे इंग्लिश में कहा जाता है कॉन्स्टिपेशन। पेट की बीमारी की बात कर रहे हैं तो पेट में गैस भी हो जाता है, फूल जाता है पेट। पेट में गैस की तकलीफ होना या गैस होना, इसे इंग्लिश में कहा जाता है फ्लैटुलेंस, फ्लैटुलेंस। और दस्त होना, कुछ लोग दस्त, जिसे डायरिया बोला जाता है इंग्लिश में, डायरिया और कॉन्स्टिपेशन में काफ़ी कंफ्यूज हो जाते हैं। उन्हें बोलना होता है कि मुझे कब्ज हो गया है, कॉन्स्टिपेशन हो गया है, बोल देते हैं कि मुझे डायरिया हो गया है, दस्त हो गया है। तो दस्त को इंग्लिश में बोलते हैं डायरिया और जो कब्ज होता है उसे बोला जाता है कॉन्स्टिपेशन। मधुमेह की बीमारी आजकल तो सबको होती है, बहुत कॉमन है, और ये ज़रूरी नहीं है कि बहुत ज़्यादा चीनी खाने से होती है। मधुमेह, इसे कहा जाता है डायबिटीज़। मस्तिष्क का दौरा, स्ट्रोक इन माइंड, राइट, इसे इंग्लिश में कहा जाता है सेरेब्रल स्ट्रोक, सेरेब्रल स्ट्रोक। और मिर्गी, मिर्गी के दौरे आते हैं कुछ कुछ लोगों को।
मिर्गी को इंग्लिश में कहा जाता है एपिलेप्सी। मानसिक विकार जिसमें पढ़ने लिखने में कठिनाई हो। कुछ बच्चे होते हैं ना जो पढ़ने लिखने में कमज़ोर होते हैं, कमज़ोर नहीं कह सकते हैं, एक तरह की बीमारी है। तारे ज़मीन पर मूवी आपने देखी होगी, उसमें जो बच्चा था ना उसे यही बीमारी थी। ऐसा नहीं था कि उसका दिमाग कमज़ोर था, बस पढ़ने लिखने में वो कमज़ोर था, वो उसे लेटर्स प्रॉपरली पढ़े नहीं जाते थे। तो इस बीमारी को कहा जाता है डिसलेक्सिया। डिसलेक्सिया और फील पाव एक ये भी बीमारी होती है जिसमें जो हाथ हैं या पैर हैं वो फूल जाते हैं, उसमें सूजन आ जाती है, तो इसे कहा जाता है एलिफेंटाइसिस। एलिफेंटाइसिस। मैं हर वर्ड को इंग्लिश में 2 बार प्रोनाउंस कर रही हूँ ताकि आपको उसका सही प्रोनाउंसिएशन ध्यान रहे। पथरी या पित्त पथरी, इसे इंग्लिश में कहते हैं गॉलस्टोन। गॉलस्टोन। और खेगा या कलकंठ, जिसमें ये जो गले का पार्ट होता है वो सूज जाता है। खेगा आम बोलचाल की भाषा में हम बोलते हैं, इसे इंग्लिश में कहा जाता है गोइटर। गोइटर। अच्छा, बूढ़े लोगों में एक तो याददाश्त चले जाने की बीमारी बहुत कॉमन होती है और दूसरी होती है गठिया की बीमारी, जिसमें ये जो जोड़ होती है ना, ये सब, इन सब में दर्द होने लगता है। तो गठिया का जो रोग होता है उसे इंग्लिश में कहा जाता है गाउट। GOUT, गाउट। अब कुछ लोगों को अनिद्रा की बीमारी होती, नींद नहीं आती। अनिद्रा को इंग्लिश में कहा जाता है इंसोमेनिया। इंसोमेनिया। और पीलिया की बीमारी भी आपने सुनी होगी, जिसमें आंखें पीली हो जाती है और शरीर भी पीला होने लगता है। इसकी जो पहचान है वो तभी होती है जब आँख में पीलापन हो जाता है, जो ये वाइट प्लेस है ना वहाँ पे पीलापन आ जाता है, तो इसे पीलिया की बीमारी कहते हैं, पीलिया बोलते हैं। और इंग्लिश में बोला जाता है जॉन्डिस। जुकाम भी लग जाती है, बहुत कॉमन बीमारी है खांसी और जुकाम। खांसी को कफ बोला जाता है और जुकाम को फ्लू या इन्फ्लुएंजा बोला जाता है। और नॉर्मली जो खांसी जुकाम हम बोलते हैं ना, अरे मुझे तो खांसी जुकाम हो गया, कोल्ड एंड कफ। कुष्ठ रोग एक तरह की स्किन की बीमारी होती है, कुष्ठ रोग, इसे इंग्लिश में कहा जाता है लेप्रेसी। और आधे सिर का दर्द मुझे भी बहुत होता है, कुछ लोगों को इस तरफ होता है, आगे की तरफ होता है, पीछे की तरफ होता है, या लेफ्ट साइड, इस तरह से आधे सिर में दर्द होता है। तो आधे सिर का दर्द, इसे हम जानते हैं माइग्रेन के नाम से, माइग्रेन। और खसरा या चेचक, आजकल तो बहुत कम हो गया है, पर खसरा और चेचक जिसमें छोटे छोटे से ऑयल्स जैसे निकल जाते हैं, फुंसी जैसे निकलते हैं, छुआछूत की बीमारी है। हम अगर किसी को चेचक होता है या खसरा होता है उसे अलग रखते हैं, तो इसे इंग्लिश में कहा जाता है मीजल्स। अब बच्चों में काली खांसी होती है, जब बच्चे खांसते हैं ना, बहुत ज़ोर ज़ोर से खांसते हैं, अजीब तरह से आवाज़ निकाल के, तो काली खांसी को इंग्लिश में बोलते हैं वूफिंग कफ। वूफिंग कफ। और मियादी बुखार, मियादी बुखार को हम टाइफाइड के नाम से जानते हैं। तो ये थे कुछ कॉमन डिसीज़ के नेम्स इंग्लिश में। आई एम श्योर इनमें से कुछ आपके लिए नए होंगे, कुछ को आप पहले से जानते होंगे, पर ओवरऑल ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक करें और शेयर भी ज़रूर करें। साथ में हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर आपने अभी तक बेल आइकन को प्रेस नहीं किया है तो अभी कीजिए, क्योंकि तभी आपको हमारे अपकमिंग वीडियोस के नोटिफिकेशन इमीडिएटली मिलेंगे। मैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ और इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ आऊँगी, कुछ और वर्ड्स के साथ आऊँगी। टिल देन हैव अ नाइस डे, बाय बाय।